आलू गोभी मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू तल लेते हैं। एक आलू के हमने 4 टुकड़े किए हैं। हमारे आलू तल गए, हम निकाल लेते हैं। इसी ऑयल में हम गोभी भी डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे। गोभी भी तल गया है, निकाल लेते हैं। इसी ऑयल में डालेंगे हम 1 चम्मच जीरे, बारीक कटी हुई प्याज हो गई है, हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम मसाले ऐड करेंगे। हल्दी 2 चम्मच, धनिया पाउडर 1 चम्मच, लाल मिर्च आधी चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च। सभी को मिक्स करेंगे। 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे। 3-4 चम्मच हम इसमें दही भी डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें 2 मिर्च भी डाल देंगे लंबे में काट कर, और मटर भी डाल देंगे क्योंकि मसाले के साथ मटर भी सॉफ्ट हो जाएगी। देखिए हमारा मसाला भुन गया है। हम इसमें आलू गोभी डाल देंगे और नमक भी डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पर 5 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। हमारी सब्जी बनके तैयार है। अब हम इसमें